हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नवीन ई लाइब्रेरी। नवीन ई लाइब्रेरी में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, ये वीडियोस खास तौर पर हमने उन स्टूडेंट्स के लिए बनाई है जो किसी ना किसी रीज़न से स्टडी सेंटर ज्वाइन नहीं कर पा रहे या ज्वाइन नहीं करना चाहते और घर बैठे ही स्टडी करना चाहते हैं। स्टूडेंट्स, ऐसे स्टूडेंट्स के लिए हमने एक वेबसाइट भी डिज़ाइन की है जहाँ से आप फ्री PDF नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। इस वेबसाइट पर हमारी अब तक की वीडियोस के लिंक भी दिए गए हैं। हमारी वेबसाइट है www.naveenielibrary.blogspot.com। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। स्टूडेंट्स, आज की क्लास शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिटर हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये दूसरे ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स तक भी पहुँचे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम भारत की नदियों के बारे में ज़रूरी जानकारी पढ़ेंगे। भारतीय नदियाँ और उनसे जुड़े कुछ प्रमुख तथ्य। भारतीय नदियाँ और उससे जुड़े कुछ प्रमुख तथ्य। चलिए शुरू करते हैं। भारत की नदी प्रणाली को 4 समूहों में वर्गीकृत किया जाता है। पहला समूह है हिमालयी नदियाँ, दूसरा है डेक्कन नदियाँ या प्रायद्वीपीय नदियाँ, तीसरा है तटीय नदियाँ, नंबर 4 अंतर्देशीय जल निकास वाली नदियाँ। नेक्स्ट पॉइंट, लूनी, मुच्चू, रुपेन, सरस्वती, बनास और घग्गर कुछ ऐसी नदियां हैं जो किसी समुद्र में प्रवाहित नहीं होती बल्कि रेत में विलीन हो जाती हैं। पॉइंट, सुवर्ण रेखा, वामशधारा, नागावली, वैगई, नेत्रवती और शरावती तटीय नदियों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट पॉइंट, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है तथा दूसरे, तीसरे, चौथे व 5वें स्थान पर गोदावरी, यमुना, कृष्णा और नर्मदा है। अगला पॉइंट है, भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी सिंधु नदी है जो तिब्बत से निकलती है और भारत व पाकिस्तान से बहकर अरब सागर में प्रवेश करती है। नेक्स्ट पॉइंट इज, गंगा को भागीरथी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह माना जाता है कि राजा भगीरथ ने गंगा को स्वर्ग से पृथ्वी पर लाने का कार्य किया था। भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में मिलती हैं और गंगा के नाम से जानी जाती है। गंगा नदी का जो भाग बांग्लादेश में प्रवाहित होता है उसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। अगला पॉइंट है, भारतीय नदियाँ अधिकांश बंगाल की खाड़ी में प्रवाहित होती हैं, लेकिन कुछ नदियाँ जैसे नर्मदा, ताप्ती और पेरियार अरब सागर में प्रवाहित होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, तत्कालीन पंजाब क्षेत्र की 5 नदियाँ हैं, सतलुज, रावी, ब्यास, झेलम और चिनाब। नेक्स्ट पॉइंट, गोदावरी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में यारलुंग सांगपो और अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से जाना जाता है। इसे बांग्लादेश में जमुना के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, सिंधु नदी को तिब्बत में सिंगी खम्बान यानी शेर का मुंह के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट है, प्रयाग या इलाहाबाद को 3 नदियों गंगा, यमुना और पौराणिक सरस्वती का संगम माना जाता है। अगला पॉइंट है, सरकार द्वारा 12 नदियों को प्रमुख नदियों में वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट इज, सिंधु, ब्रह्मपुत्र और सतलुज 3 ऐसी नदियां हैं जो तिब्बती पठार में आरंभ होकर शक्तिशाली हिमालय पर्वतमाला को लांघकर भारत में प्रवेश करती हैं। इन्हें ट्रांस हिमालयन नदियां कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि ये दूसरे स्टूडेंट्स तक भी पहुँचे। थैंक यू।